एक दिन भीषण गर्मी के कारण एक आम का पौधा आग की चपेट में आ गया। एक बाज यह देखकर तुरंत अपने पंखों से पौधे को ढक लिया और पानी लाकर आग बुझाई। धीरे धीरे समय के साथ एक बड़ा आम का पेड़ बन गया। पेड़ में रसीले आम लगे और बाज ने खुशी खुशी उनका रस पिया। अचानक एक तेज रफ्तार ट्रेन आई और पेड़ से टकरा गई, जिससे पेड़ टूटकर बिखर गया। कुछ दिनों बाद उसी टूटे पेड़ की जड़ों से एक नया पौधा अंकुरित हुआ। बाज ने यह देखा, लेकिन उसकी आंखों में आंसू थे, क्योंकि आपने अभी तक इस कहानी के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।